नंबर 1, मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि मूवीज में जो हॉर्स के दौड़ने की आवाज होती है वो असल में उसकी असली आवाज होती ही नहीं, वो तो बस कोकोनट को कुछ इस तरीके से पटकने की आवाज होती है। नंबर 2, आपने माइनक्राफ्ट तो जरूर खेला होगा और इस गेम में ऐसे चलने की आवाज तो जरूर सुने होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि ये चलने की आवाज असल में ऐसे बनाई जाती है? नंबर 3, मैं ये शर्त लगाता हूँ कि मूवीज में आपको डायनासोर से कम उसकी आवाज से ज्यादा डर लगता होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि साउंड आर्टिस्ट इस आवाज को बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज, लायंस के दहाड़ने की आवाज,